अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो दोस्तों लेकर आ चुके हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि कॉमेडी वाले अधिकतर क्या करते हैं। हमने पूरा साउंड तो नहीं लेकर आए हैं। अगला जो वीडियो होगा उसमें हम पूरी तरीके से बताएंगे कि किस तरीके से क्या क्या साउंड कैसे लगाते हैं ये लोग। तो कुछ नहीं होता है, छोटी सी एक एप्लीकेशन है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। जो लोग जानते हैं वो वीडियो को बिल्कुल ना देखें, जो लोग नहीं जानते वो वीडियो को पूरा देखें। अधिकतर क्या करते हैं कि आप साउंड लगाते वक्त यही सोचते होंगे कि कॉमेडी में साउंड कहाँ से आता है, किस तरीके से लगाते हैं, कंप्यूटर का होता है या मोबाइल का होता है। तो कुछ तो मोबाइल से भी आप कर सकते हैं। तो अब आप देखेंगे कि किस तरीके से ये सब होता है। कौन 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 भैया? अरे नहीं, गोली मत चलाना प्लीज़, गोली मत चलाना। मैं आप जो कहेंगे मैं मान लूँगा, आप बस गोली मत चलाइएगा प्लीज़। लोगों को सही जानकारी देना, अगर जानकारी गलत दी तो यहीं पर शूट कर दूंगा। जानता है ना मैं कौन हूँ? जी, मैं आपको अच्छे से पहचानता हूँ। अब आप बेफिक्र रहें, मैं हमेशा सही जानकारी देता हूँ। तो दोस्तों अभी तो आपने देखा मुझे शूट करने की बात चल रही थी। यहाँ पर हमारे एक न जाने कौन ना दिखने वाली हस्ती है, इनविजिबल मैन, जो हमारे ऊपर पिस्तौल लोड कर रही थी। तो जिस तैसे अभी हमने इनसे जान बचाई। तो दोस्तों जो लोग वीडियो का लिंक, ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। और अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, जुड़ने के लिए संपर्क करें 9630649895 9630649895। दोस्तों एक रिक्वेस्ट और है आप सभी से, वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना, क्योंकि मेहनत लगती है दोस्त बनाने में। हमारे कई सारे ऐसे सदस्य हैं जो वीडियो को लाइक तो नहीं करते पर देख के ज़रूर जाते हैं। तो ठीक है, आप लोगों को ज्ञान मिलता है, बहुत अच्छी बात है। नहीं तो अब आप लाइक नहीं करेंगे तो न जाने हमारे बड़े भैया किसको शूट कर दें। अभी तो हम ही शूट कर रहे थे कि भाई तुम जानकारी गलत तो नहीं दे रहे। दोस्तों हम पहले पूरी तरीके से एप्लीकेशन का ट्राई करते हैं, उसके बाद आप तक पहुंचाते हैं। चलिए देख लेते हैं किस तरीके से वीडियो में आज का साउंड लगाया जाता है। चलते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों देख लेते हैं किस तरीके से जो कॉमेडी साउंड होते हैं ना, वो किस तरीके से लगाए जाते हैं। आज हम ऐप्स की ओर चलेंगे। ये देखिए, इस पे ही आपको टच करना होगा। तो मैं इसको ओपन करता हूँ। ये मैंने खोल लिया ऐसे। माफ़ी चाहूँगा थोड़ा सा साइड से आने के कारण, मेरे यहाँ ऐसा शोर है जो दिन को भी रात में बदल देता है। चलिए मोर ऑप्शन, साउंड बटन, तो मैं साउंड पर टच कर दूंगा। मोर ऐप्स नहीं करूंगा। रेडियो एस, प्राइवेसी पॉलिसी, बस इतना ही है। ये खोल लिया मैंने। अब यहाँ आप ध्यान से समझ लिया कि सिलेक्टेड ऑल, तो यहाँ ऑल ही रहता है। फेवरेट एयरफोन, यहाँ पे साउंड देगा। तो आप देखिए ये लेटर जो है ना, आप चाहें तो इस पर भी टच करके प्ले कर सकते हैं साउंड। उसके बाद क्या है, नथिंग जो होता है आप सेव कर सकते हैं, किसी को शेयर कर सकते हैं साउंड, ठीक है। और ऐड टू फेवरेट भी कर सकते हैं। बहुत सारे साउंड है, सब सुनाऊंगा आपको। चलिए देखते हैं। देखिए अलर्ट का साउंड देखिए, यह साउंड अधिकतर वहाँ बजता है। देखिए आप देखते हैं क्या साउंड है। देखते हैं और आगे देखिए, ये ओ का साउंड है, ठीक है। माफी चाहूँगा। बैटम्स का साउंड देखते हैं क्या है। ड्रम पैड या फिर
देखिए यहाँ पर गन मशीन भी मिलेगी आपको। ये बीप है। बेल साउंड देखते हैं। ये बेल वाइन भी है। ये कॉमेडी वाले सारे ऐसे साउंड लेते हैं। देखिए ये और दिखा देता हूँ आपको। अब आपको गन मशीन दिखा दूँ। कैमरा 2 का साउंड क्या है? देखिए टकरा जाएगी। अधिकतर हमने फिल्मों में देखा होगा कि एक्सीडेंट वगैरह होता है तो वो क्या करते हैं, कुछ नहीं करते हैं, ऊपर से एक गाड़ी जाती है और वो साउंड को प्ले कर देते हैं इस तरीके से, फिर जा करके इस तरीके से टकरा जाती है। देखिए इसका ये साउंड दिया गया है यहाँ पर। आगे देखते हैं। ये साउंड अधिकतर वहाँ दिया जाता है। ये शॉर्टिंग प्लेट है। ये कोई बीमार रहता है उसका साउंड है। देखिए खांसी का। अच्छा अधिकतर आपने देखा होगा बच्चे जब पढ़ाई करते हैं तो गिनती चलती हैं तो वो ये साउंड प्ले करते हैं। देखिए ये कितने रेंज रात का साउंड है, रात में रात होती तब। डायल अप का देखते हैं, फ़ोन डायल रखिए। अधिकतर कहीं कॉल वगैरह लगाते हैं जो लोग ऐसे ही करते हैं, प्लीज़ फ़ोन को डायल कर देते हैं इस तरीके से। देखिए ये इस तरीके से बजता है, बाकी और कुछ नहीं होता। इनका साउंड क्या है? ये घंटी अधिकतर यूट्यूब पे भी बजती है। बेल आइकन को प्रेस करें इस तरीके से। ये घंटी अधिकतर बजती है। डॉल्फिन का साउंड देखिए क्या है डॉल्फिन का। देखिए डोर का साउंड क्या है? डोर डोर डोर। ये दरवाजा खुलने का आवाज़ है। देखिए ये साउंड अलग अलग है। देखिए जब हमारी फिल्म शूट हुई थी शोले 1965 में, जो उसका साउंड है। देखिए पिच जैसे कि कुछ करते हैं, पिच कम बार होती है ना, तो इस तरीके का साउंड आता है। देखिए क्या आता है? ये साउंड पिच में होता है। रील का साउंड देखिए, फिल्म एडिटर साउंड इसे होते हैं। देखिए देखिए ये अधिकतर कच तब होता है कोई चीज़ को दिखाना होती है। ग्लास का साउंड देखिए, अधिकतर कोई चीज़ तोड़ी जाती है, शीशा वगैरह फेंकते हैं, जैसे कि कांच में बहुत गुस्सा आता है ना, तब जो साउंड को प्ले किया जाता है कॉमेडी पे या कोई फिल्म में। देखिए यहाँ हार्ट बीट भी है। देखिए धड़कन धड़क रही है। देखिए हाईजेक मार्कर हॉर्न है। ट्रेन का हॉर्न है। जंप का है। किक देखिए ठीक है।
लाइट सेवर देखिए, अब मशीन गन का साउंड सुनिएगा। अब चाहते हैं कि मैं किसी को भेज दूं, ये साउंड मुझे पसंद आया तो मैं किसी को भेज दूं, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। नथिंग पे आप टच करें। मैंने यहाँ टच किया, माफी चाहूँगा साइड शो आने के कारण। सेव है, शेयर है, ऐड टू फेवरेट, तो मैं शेयर पे क्लिक करूँगा। देखिए पूछेगा किस पे शेयर करना। देखिए ये व्हाट्सएप आ गया। व्हाट्सएप पे किसको शेयर करना देख लेते हैं। चलिए इनको कर देते हैं, विशाल भाई को, है ना। तो यहाँ मैं सेंड कर देता हूँ। अब ये सेंड हो जाएगा। अभी डाटा बंद है इसलिए तो बैक कर लेता हूँ और आपका साउंड दिखा देता हूँ थोड़े से। मनी देखिए, माउस क्लिक, फोन 2 का साउंड देखिए। जब कॉल कहीं नहीं लगती ना तो कट जाता है, इस तरह के साउंड देता है। देखिए हाँ, देखिए पिस्तौल को हम लोड करते हैं तब इस तरीके का साउंड देती है पिस्तौल। देखिए अधिकतर देखिए शॉटगन का साउंड भी दिया है। शॉटगन 2 देखिए, यहाँ थप्पड़ किसी को मारते हैं अधिकतर ऐसी आवाज आती है। देखिए ये सांप की आवाज देखिए। ये छींक की आवाज है, स्नीच छींक। तो दोस्तों हमें उम्मीद ही नहीं, अभी तो पूर्ण विश्वास है आपको ये वीडियो भी पसंद आएगी। और अगली वीडियो हम लेकर के आएंगे कि अगर आप अपने मन का साउंड चाहते हैं कि मैं इसको डाउनलोड करके रख लूँ भाई अपने पास, तो वो भी आप कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है ना। अगले अब मेसी की वीडियो मिलेगी। तो अभी तक लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करके रख लें चैनल को। बहुत बहुत शुक्रिया।